हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इलाहाबाद स्टडी में। आज हम आपको लोगों को जूनियर असिस्टेंट 2012 पदों पर जिसका टाइपिंग होने वाली है, उसको जो अभ्यर्थी कहीं सेलेक्ट हो गए हों, चाहे वो नेपाल हो गए हों, कानूनगो हो गए हों, चाहे किसी और पद पर चले गए हों, तो वह कृपया करके जो जूनियर असिस्टेंट 1262 पदों की भर्ती का टाइपिंग है उसको स्किप करें, ताकि जो अभ्यर्थी वास्तव में इसके योग्य हैं वह इस भर्ती प्रक्रिया में शामिल हो सकें। क्योंकि आप जान रहे हैं कि सबके लिए नौकरी महत्वपूर्ण है। अगर आप उसके बराबर समकक्ष किसी की जगह पर सेलेक्ट हो गए हो तो कृपया कर करके मेरा आप लोगों से निवेदन है कि इस टाइपिंग टेस्ट को शामिल ना हो, ताकि एक योग्य भर्ती उसकी नितांत आवश्यकता है उसको इस भर्ती में शामिल होकर के सिलेक्शन पाने का मौका मिल सके। क्योंकि अभी लेटेस्ट में कई भर्तियां हुई हैं, तो आप लोगों का अगर सिलेक्शन कहीं और हो गया है, उससे अच्छी नौकरी मिल गई है या उससे समकक्ष नौकरी मिल गई है, तो कृपया कर करके जूनियर असिस्टेंट 1262 पदों की जो भर्ती इसका टाइपिंग होने वाला हो वो इसमें शामिल ना हो, यानी इसके टाइपिंग टेस्ट को आप स्किप करें। इसीलिए मैं आप लोगों से निवेदन करने आया हूँ। और यही नहीं, कोई भी भर्ती है जहाँ पर आप शामिल हो चुके हैं, ऑलरेडी कहीं सेलेक्ट हो गए हैं, उससे अच्छे पद पर सेलेक्ट हो गए हैं, तो कृपया आप वहाँ पर अपना उपस्थिति मत दर्ज कराइए, ताकि आपकी अनुपस्थिति में किसी एक योग्य व्यक्ति जिसको नितांत आवश्यकता उस भर्ती का है वह वहाँ शामिल हो सकता है। इसलिए मेरा आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग जूनियर असिस्टेंट 1262 पदों पर जो भर्ती है उसको डीबी को स्किप करिए, अगर आप कहीं सेलेक्ट हो गए हों और उससे अच्छे पद पर सेलेक्ट हो गए हों तो। थैंक यू।